أحمده وأصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة ہم اس کا مطالعہ کر رہے ہیں. ایمانیات میں ایمان باللہ, ساتھ ہی پیچھے ہو جائیں, میرے حال میں دائرے میں ہو جائیں تو سب ایک دوسرے کے پھر رینڈم میں بیٹھنے سے ایک تو آکورڈ لگتا ہے, دوسرا ایک دوسرے کو نظر نہیں آتا, دائرہ بنا لیں. اصل میں بڑے عرصے بعد شروع ہوا نا تو آپ کو ترتیب بھول گئی ہے, ہم دائرے میں بیٹھا کرتے ہیں. اللہ پر ایمان یہ پہلی چیز, یعنی انسان کی سب سے پہلے جس چیز کی طرف توجہ جاتی ہے کہ میرا خالق کون ہے, میں تو ہوں, میرا بنانے والا کون ہے, تو پہلی چیز اللہ. اس کے بعد ارد گرد انسان دیکھتا ہے, اس پر نعمتیں ہیں, اس پر اللہ کے احسانات ہیں, تو پھر انسان کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ اللہ مجھ سے چاہتا کیا ہے, اس نے مجھے کیوں پیدا کیا, میری وجہ تخلیق کیا ہے. تو اس کے لیے پھر ظاہر اللہ کی طرف سے وحی کا نزول ہوتا ہے, رابطہ ہوتا ہے انسانوں سے, اور اس کے لیے اللہ پاک ایک خاص انسان کو چنتا ہے. یہ ایمان بالرسالت, یعنی اسی کے پس منظر میں ایمان بالرسالت ہے. رسولوں انسانوں میں سے بھی اور فرشتوں میں سے بھی رسول اللہ چنتا ہے, وہ کوالیفائی نہیں کرتے, یعنی جبرائیل نے کوئی چلے نہیں کاٹے ہوئے, یہ اللہ کا انتخاب ہے. اللہ نے جبرائیل کو بنایا ہی اس طرح سے ہے کہ وہ اللہ کی وحی کا تحمل کر سکتا ہے, باقی فرشتے نہیں کر سکتے. اسی طرح انسانوں میں سے بھی جب اللہ رسول چنتا ہے تو وہ رسول کو چلے کر کے اور غاروں میں بیٹھ کر وہاں الٹے لٹک کے کوالیفائی نہیں کرتے, وہ پیدائش سے پہلے ہی اللہ پاک ان کی رسالت کا فیصلہ کر چکا تھا, انہیں بطور رسول پیدا کرتے, وہ ساری صلاحیتیں ان کے اندر موجود ہوتی ہیں, بس جب اللہ ان کی بعثت کرتا ہے تو ایکٹیویٹ کر دیتا ان کو, وہ آلریڈی ان کے اندر موجود ہوتی ہیں. وہ اکتسابی نہیں کہ کوئی بندہ محنت کر کے رسول بن جائے, اکتسابی نہیں ہے, وہ عطائی ہیں, اللہ کی بخشش. تو فرشتوں میں سے بھی اللہ یستفی من الملائکت رسولن و من الناس, اللہ فرشتوں میں سے بھی رسول چنتا ہے اور انسانوں میں سے بھی اللہ رسول چنتا ہے. وہ رسول اس کے ذریعے اللہ پھر انسانوں سے کلام کرتا ہے. وہ رسول صرف پیغام پہنچاتا نہیں بلکہ پریکٹیکل بھی اس کی ذمہ داری ہے, چاہے اس پہ کتنی مشکلات آئیں, کتنی مخالفت ہو, کتنی اذیت کا سامنا کرنا پڑے, کتنے تان و تشنی ہو, یہ رسول کی ذمہ داری ہے کہ اس کی جان بھی اگر چلی گئی تو پریکٹیکل میں جان بھی دے دے گا. اگر پریکٹیکل نہیں, آپ جانتے ہیں جو سائنس پڑھتے ہیں آپ, کہ پریکٹیکل کے بغیر تو سبجیکٹ کمپلیٹ ہوتا ہی نہیں. اور اسی لیے ہماری تبلیغ کے انکار کے بعد عذاب نہیں آتا, اس لیے کہ عملاً ہم کمزور ہیں, ہم حجت نہیں ہیں, خود ہمارے اندر تبلیغ کرنے والے کے اندر ڈھیر ساری خامیاں ہوتی, تو ان خامیوں کی موجودگی میں اتمام حجت نہیں ہوتا, اس لیے کہ شک کا مادہ پیدا ہو جاتا ہے اور شک کا فائدہ مجرم کو ملتا ہے. رسول کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ رسول کے انکار کے بعد اس قوم کو پھر رہنے نہیں دیا جاتا, وہ نسیم منسیہ ہو جاتی ہے, یہ بات آپ نے یاد رکھیں. پھر جو رسول کے ذریعے نازل ہوتا ہے وہ کتاب ہے اللہ کی, کتاب بر ایمان. پھر یہ کہ اللہ نے جو ہم کہتے ہیں یا کنا بد, ہم تیری بندگی کرتے ہیں یا ہم تیری ہی بندگی کریں گے, تو مطلب یہ کہ بندگی کیسے ہوگی, اللہ بتائے گا نا کہ یہ کام کرو, یہ کام کرو, یہ کام کرو, یہ ڈیوٹیز ہیں تمہاری, یہ ڈوز اینڈ اور یہ ڈونٹس, اوامر اور نواہی, یہ کرو یہ نہ کرو. تو اس کے لیے اللہ پاک رسول کو چنتا ہے جو اللہ کے احکامات سناتا ہے کہ یہ چیز اللہ کو پسند ہے, اللہ تمہیں یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کرو اور اللہ تمہیں یہ کہہ رہا ہے کہ یہ مت کرو, دو چیزیں ہوگی. اب اس کے بعد یہ کہ پھر اس ڈوز اینڈ ڈونٹس کا کچھ لوگ کرتے ہیں کچھ نہیں کرتے, تو اس کا نتیجہ کب نکلے گا, بڑا اہم سوال. اس پر اصلاً ہماری نیکی اور بدی کا کی احساس ہے اس کی, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس پر, کہ جب بندہ دیکھتا ہے کہ نتیجہ کوئی نہیں نکل رہا تو پھر وہ یہ سمجھتا ڈھیلا ہو جاتا ہے. یہ بات اللہ نے قرآن حکیم میں بار بار کہی, کلا بل تحبون العاجل وتذرون الآخر, تم جلدی کو پسند کرتے ہو اور وہ جو لیٹ ہوتی ہے تم اس کو چھوڑ دیتے ہو. تو اس طرح دنیا کے معاملے میں تو یہ چاہتے ہو کہ تم نیکی کرو تو تمہیں فوراً ادا ہو جائے, لیکن تم یہ نہیں سوچتے کہ جب تم گناہ کرتے ہو تو تمہاری فوری گرفت بھی نہیں ہوتی, یعنی اگر تمہاری نیکیوں کا فوری صلہ نہیں دیا جا رہا تو کبھی تم نے غور کیا کہ تمہارے گناہ تمہاری نیکیوں کی نسبت بہت زیادہ ہے,
और तुम्हारी अतात की नस्बत तुम्हारी बगावत बहुत ज्यादा है और तुम्हें उस पर गिरफ्त नहीं की जाती। इस तरफ भी तो ध्यान दो, अगर तुम्हारी नमाज का तुम्हें अजर दिया जाए तो तुम्हारी बगावत का भी फिर यह है कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि लो यू आखिदुल्लाह नासा बिमा कसब, अगर अल्लाह पाक लोगों को उनके किए पर पकड़ना शुरू कर दे, मा तरका अला ज़हरिहा मिन दाब्बा, इस जमीन पर चलने वाला कोई ना बचे। तो ये सारी नेकी और बदी का जो रिजल्ट निकलेगा जिस दिन, वो यौमद्दीन है, बदलों का दिन। ये दुनिया जो है ये बदले का दिन है, ये दारुल अमल है, बस लिखते चले जाओ तो रिजल्ट नहीं निकलेगा। यहां खैर के काम है या शर के काम है, जैसा तुम्हें इख्तियार दिया करते चलो, नेकी या बदी का यह नतीजा नहीं निकलेगा। एक दिन आएगा जिसमें फिर अमल कोई नहीं होगा, बदला ही बदला होगा। तुम वहां खड़े होकर सुपारा कुरान का सुना दो, एक राय के दाने के बराबर तुम्हारे अजर में कमी नहीं होगी। वो दारुल अमल है ही नहीं दुनिया में, उसका उसकी वक्त है, यहां वो करेंसी चलती है अमल वाली। तो ये मालिक यौमिद्दीन, वो रहमान और रहीम रब, बदले के दिन का मालिक है, बादशाह है, वो फैसले करेगा। और उसमें अगरचे तुमने ज्यादती की है, तुमने जुल्म किया, लेकिन अल्लाह तुम्हारे साथ ज्यादती नहीं करे। उस दिन भी उसका उसकी रहमत उसके गुस्से पर गालिब होगी और वो अदल करेगा, किसी के साथ जुल्म नहीं करेगा। ये बात नोट कर लें, यानी अगरचे हम ज्यादती करते हैं, जुल्म करते हैं, लेकिन अल्लाह ने हराम किया है कि अपने ऊपर कि मैं किसी पर जुल्म नहीं करूंगा। बदले का दिन बनता भी वो इसलिए कि हम यहां जिस जहान में रहते हैं, इसमें हम अमल और रद्द अमल का जो काज और इफेक्ट उसका शिकार होते हैं। हर अमल के पीछे कोई ना कोई रद्द अमल होता है। मर्द ने तलाक दी तो ऐसे ही हवा में तलाक नहीं दे दी, उसका दिमाग खराब है, उसके पीछे वजह है कोई, वो वजह क्या है? ऐसे ही तो नहीं ना उसका दिमाग खराब है, बैठे बैठे खाना खाते हुए तलाक देना शुरू कर दी। कोई दूसरी तरफ से कुछ हुआ है ना, ये इसी तरह किसी ने बंदा मारा है तो क्यों मारा, उसके पीछे कोई वजह होगी, या किसी से पैसे लिए होंगे, या कोई और मसला होगा, या दुश्मनी होगी। तो जब इंसान दुनिया में मसलन एक बंदे ने, दो आदमियों ने, तीन आदमी ने, चार आदमी, गैंग बनाया, चोरी की उन्होंने, उनमें से एक पकड़ा गया, दो तीन पैसे लेकर निकल गए, तो उनको कौन पकड़ेगा? वो जो काबू आ गया है, वो सारे पैसे का वो बाल उसके सारा आ गया, हालांकि पैसा दूसरे ले गए, तो उसे तो सजा मिलेगी पूरी उसके जुर्म की। आखिरत में ऐसा नहीं होगा कि मैं कहूं कि जी वो बकौल सागर के ना फलां वजह से मैंने की, फलां तो मर गया है, हम पकड़े गए और अदालत में केस चला, इस दौरान वो बंदा मर गया है। आखरत में अगले पिछले कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूउन इला मीकात यौम मालूम सुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दालून अलमुकज्जिबून, यानी सारे अगले पिछले जिसकी तरफ आप उंगली उठाएंगे ना, फलां की वजह से ये हुआ, वो फलां भी वहीं बुला लिया जाएगा, आ जाओ भी सामने आ जाओ, जिस जिसका आप नाम ले, कोई वहां गैर मौजूद नहीं होगा। वमा हुम अनहा बेगायबीन, वहां से कोई बंदा गायब नहीं होगा। यहां तो वकील छुट्टी चला जाता, मेडिकल सर्टिफिकेट झूठा पेश कर देता, तारीख पे नहीं आ सकता, वहां कोई गायब नहीं होगा, किसी सबब से गायब नहीं होगा कि अल्लाह ने उठाए और एक बंदा कब्र में रह गया, ऐसा नहीं। वमा हुम अनहा बेगायबीन, कोई भी वहां से गायब नहीं होगा, सामने खड़े होंगे। तो उसमें फिर देखा जाएगा कि इस बंदे ने एक जुर्म किया, अगरचे 302 किया, क्यों किया? इसमें 25% कसूर वालिदैन का था, 25% कसूर वो जो मकतूल है उसका भी था। आप देखते हैं रेड़ी पे झगड़ा होता है चंद रुपयों पे और कत्ल हो जाता, और लोग कहते हैं जी 15 रुपए के लिए, 100 रुपए के लिए, 150 रुपए के लिए कत्ल हो गया, वो नहीं, ऐसा नहीं है। उसने वो जो था बंदा, उसने कोई लफ्ज ऐसा बोला है को ट्रिगर का काम किया उसने, उन्हें कहा तुम लेके दिखाओ, मां का दूध पिया तो लेके दिखाओ, कुत्ती का दूध नहीं पिया तो लेके दिखाओ। लेकिन ये एक जुमला ऐसा, इसी तरह औरत जब कहती है कि अगर मां का दूध पिया तो तलाक दो मुझे, तो मर्द क्या करे?
वो तो लेके रहती है। तो वो जो वजूहात हैं कि आखिर उसका हिस्सा कितना था, वो तमाम हिस्से निकाले जाएंगे। माहौल ने ये असर किया, वालिदैन इसकी तरबियत इस तरह की, ये बुरी सोबत में जाता रहा, माँ बाप ने नहीं पूछा इसको, ये सारे मामला देखे जाएंगे। और उसके बाद उसका अगर 25% बनता है, 18% बनता है, वो सजा उसको दी जाएगी, बाकी सब में बांटी जाएगी, अदल किया जाएगा। वहां पर किसी ने चोरी की, क्यों की चोरी, मजबूर था, क्यों मजबूर था, निजाम ऐसा था, वो लोग भी पकड़े जाएंगे। उसका अगर 2% उसमें हिस्सा है तो 2% सजा क्यामत के दिन अदल होगा और तसल्ली के साथ होगा। अल्लाह को कोई जल्दी नहीं कि वो झट से फैसले कर देगा और ना वकील सुन गवाह पूरे सुनेगा, और सबका बयान होगा, सब गवाह मौजूद होंगे और उसके बाद तसल्ली के साथ फैसले होंगे, एक एक बंदे का, एक एक बंदे का, और दुनिया देख रही होगी सब। ये है यौमुद्दीन, जिस दिन नेकी और बदी का फैसला होगा। और ये बार बार अल्लाह पाक याद दिलाते, देखो सूरह क़यामा, उसमें क्या कहा अल्लाह पाक, कहा मैं क़यामत के दिन की कसम खाकर कहता हूं कि क़यामत आएगी, और मैं नफ्से लवामा की कसम खाकर कहता हूं कि क़यामत। नफ्से लवामा क्या, नफ्से लवामा जब इंसान कोई बुरा काम करने लगता है तो उसके अंदर एक आवाज उठती है, यार ये बुरी बात है। तो बुरी बात क्यों है, एक बंदा 100 दे के सूद में वो 200 ले रहा है और जमीन उसको कहता है बुरी बात, वो कहता क्यों बुरी बात है भाई, यार मैं 100 दे के तो 200 ले रहा हूं, बुरी बात कैसे। उसको कहता कि अल्लाह को क्या जवाब दोगे, अल्लाह के सामने नहीं जाना, अल्लाह ने ये मना किया। नफ्से लवामा के पास सिवाय इस अखलाकी कुव्वत के, अल्लाह के डरावे के, यौम दीन के, क्यामत के डरावे के, और उसके पास हथियार ही कोई नहीं। देखो यहां तो ठीक है, तुम इसको नफा समझ रहे हो लेकिन तुमने रब को नाराज कर दिया, उसका कानून तोड़ा है, लिहाजा तुम वहां जवाब दोगे। और इंसान इस लफ्से नफ्से लवामा से तंग होता है, जिसको हम जमीर कहते हैं, तंग होता है कि यार जब भी कोई काम करने लगता हूं मैं तो ये बड़े बड़े लोगों के जमीर नहीं है, अरबों खा जाते, मैं 4 पैसे खाता हूं, सारी रात नींद नहीं आती है, सोने नहीं देते, इसका मतलब है ये जिंदा है ना, उनका मर चुका है। क्योंकि इंसान क़यामत पर सवाल इसलिए उठाता है, बल युरीदुल इंसानु लियफ़जुरा अमामा, ताकि इंसान फ्यूचर में भी अपने उस फजूर और फिस्क और नाफरमानी को जारी रखे, कोई चीज उसका रास्ता ना रोके, उसे टोके ना, कबाब में हड्डी ना बने, डरावा ना दे। तो वो कहा करते थे कि जो हमारे पहले लेकर है, कहा कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन, सारे आ जाएंगे, फिक्र मत करो। तो ये है मालिक यौमिद्दीन, जिस दिन सब फैसले होंगे। फमैया अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, जिसने राय के दाने के बराबर भी नेकी की होगी वो हाजिर कर दी जाएगी। कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि अल्लाह मैंने फलान नेकी की थी और यहां मौजूद नहीं। फमैया अमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, और जिसने राय के दाने, ऐसा नहीं कि बड़े बड़े ब्लंडर तो अल्लाह इकट्ठे कर लेगा, छोटे छोड़ देगा ना, राय के दाने के बराबर भी होगी। फिर सूरह अपना लुकमान में अल्लाह पाक ने फरमाया कि लुकमान अपने बेटे को समझा रहे हैं कि या बुनैया इन्नहा इन तक मिसकाल हब्बतिन मिन खरदल फतकुन फी सखरतिन औ फी समावाति औ फिल अर्द याति बिह अल्लाह। इन्हें बेटा देखो, ये नेकी जो है या बदी जो है, ये अगरचे छोटी हो, हब्बत खरदल, आपको पता है यहां जैद खरदल मस्टर्ड आयल को कहते हैं, सरसों का दाना, राई का दाना सरसों का दाना ये बराबर होता, छोटी हो तो अल्लाह उसको गैर अहम समझकर नहीं छोड़ेगा। अगरचे उसको उठाना मुश्किल लगे तुम्हें, फतकुन फी सखरा, वो किसी चट्टान के नीचे दबी हुई हो, आप लकड़ियां लेने जाते ना तो बार बार वेल उठा ली, एक नीचे डबी हुई है, आपको जोर लगाना पड़ा, उसको छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं हो। फतकुन फी सखरत औ फी समावात, या आसमान में लटकी हुई, औ फिल अर्द, या जमीन में दबी हुई, या अतिबे अल्लाह, अल्लाह उसको ले आएगा, तू बेफिक्र हो जा। यानी अल्लाह पाक अगर चाहता तो ये भी कर सकता था कि मैं जो तुम्हारी नेकियां उठाऊंगा उनके परसेंटेज काटूंगा, उसमें से कटौती होगी तुम्हारी,
इसलिए कि फरिश्ते मैंने लगाए हुए हैं, इतने अखराजात कर रहा हूं, तो सर्विस चार्जेज होंगे तुम्हारे, तुम्हारे एक दिन की नमाजों में से चार तुम्हारे हिसाब में लिखी जाएंगी, एक मैं काटूंगा। कोई कटौती नहीं होगी, बगैर कटौती के उठाई जाएंगी। इसलिए कहते हैं कि नेकी करके भूल जाओ, आ जाएगी जब बदला देने की बारी आएगी तो वो वहां ले आई जाएगी, तुम क्यों फिक्र में पड़े हुए उसको। इस अगर किसी ने तुम्हारे साथ बुराई की है तो वो तुम्हारा एसेट है। ये बात ऐसी है कि जब हमें समझ ना लगे तो ये बहुत बड़ा वबाल है जी, मेरे साथ फलाने भी ज्यादती की है, फलाने भी ज्यादती की है, फलाने भी ज्यादती की है। मसला यह कि वो ज्यादती ही तेरा एसेट है असल में, वो तुम्हें डॉलर और पाउंड दे रहे हैं, और यह तुम्हें पता उस दिन चलेगा जब उन ज्यादतियों का बदला दिया जाएगा। उस दिन तू कहेगा कि दो चार और हो जाती तो अच्छा था, ये ज्यादतियां तेरा एसेट है, इसे घबराने की जरूरत नहीं है। तू किसी के साथ ना कर, ब्लैंक चेक इशू ना कर तू, वो जो भी कर रहे हैं और जितना सदमा तुम्हें हुआ उसका वो नोट कर लिया गया, और उसके बदले में तुम्हें वहां जो है वो मिलेगा, उसका एवज मिलेगा। लिहाजा उससे घबराने की जरूरत नहीं कि उन्होंने मेरे साथ ज्यादती कर ली और मैं उसका कुछ बिगाड़ नहीं सका। ये भी फिक्र होती है ना, बंदा उसको दो चार मार ले तो जरा तसल्ली हो जाती, या उसकी शिकायत करके नौकरी से निकलवा दे तो तसल्ली हो जाती, या उसकी बेटी को तलाक दिलवा दे तो तसल्ली हो जाती है कि मैंने भी कुछ किया है। उसका कुछ भी ना बिगाड़ सके तो फिर तो सारी जिंदगी बंदे को गम रहता है कि उसने मेरे साथ ज्यादती की और मैं कुछ नहीं कर सका, मैं नीवा हो गया, मेरी नाक कट गई है। और नहीं भाई, ज्यादती जो है ये उसने की है, ज्यादती करने वाले की हमेशा नाक कटती है, जिसके साथ ज्यादती होती है उसकी नाक नहीं कटती। उसने जो करना था वो कर दिया, आप कोशिश करो कि पलट कर ज्यादती मत करो। बल्कि हमारे यहां तो गालिबन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में किसी ने उनके कहीं किसी मजलिस में उनके खिलाफ बात की तो आपको पता चला, वहां दोस्त होते हैं ना जो बता देते हैं फिर। तो आजकल तो कॉपी पेस्ट का सिलसिला या वो स्क्रीनशॉट लेके भेज देते हैं। उस जमाने में किसी ने जाके कहा कि फलां बंदा आपके बारे में ये कह रहा, तो उन्होंने वो जो खजूरें होती हैं आधी कच्ची पक्की रुतब जिनको कहते हैं, वो अरबों को बड़ी पसंद है, अच्छी होती हैं, तो उन्होंने वो थाल भर के नौकर के हाथ उसके घर भेजा, कहा कि जी आपने मुझे कल नेकियां दी किसी मजलिस में, तो मैं दुनिया में बस आपकी इतनी खिदमत कर सकता हूं कि ये मेरी तरफ से शुक्राने के तौर पर है। बताइए उस बंदे को कितनी शर्मिंदगी हुई होगी। तो कयामत के दिन पर ये ईमान कि अगर किसी ने मेरे साथ ज्यादती किया है तो जया ने मेरा रब देख रहा है और वो उसका एवज अता करेगा, और अगर मैं ज्यादती करता हूं तो वे भी इससे भूला हुआ नहीं है, लिहाजा मुझे उसकी तौबा कर लेनी चाहिए, और उस बंदे के साथ जिसके साथ ज्यादती की है उसके लिए मगफरत की दुआ कर लेनी चाहिए। कयामत के दिन ये कहा जाएगा, जब लाया जाएगा हिसाब किताब, कहा जाएगा इसने तेरे साथ ज्यादती की थी और तेरे लिए बख्शिश की दुआ की थी इसने, तो हमने वो दुआ कबूल कर ली है तेरी बख्शिश वाली। तो अब आप क्या चाहते हैं, हम ये दुआ को करें टैकल करें या वो ज्यादती को टैकल करें? तो वो बंदे को क्या चाहिए, वो बंदा तो वहां इसीलिए जान छूटे मेरी। तो ये कहा गया कि जिसकी आपने गीबत की है, जिसके साथ ज्यादती की है, उसके लिए आप मगफरत की दुआ कर दें अल्लाह पाक से। खैर, इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा और सीधे रास्ते पर चला। यानी हम चल रहे हैं बड़ी स्पीड के साथ 62,000 मील जो है वो पर आवर, और दाएं बाएं शॉर्ट कट्स हैं, शैतान आवाजें देता है इधर आ जाओ इधर आ जाओ इधर आ जाओ आजी साहब इधर आ जाओ, इसमें कोई गलत मोड़ ना मुड़ जाऊं, लिहाजा तू मुझे पकड़ कर रख, अल्लाह तू मेरी चोटी पकड़ कर रख, चोटी से पकड़ के सीधे रास्ते पर चला। यानी बंदा अपने आप वो अफवज अमरी अल्लाह, अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर रहा है कि मैं कमजोर हूं, मेरे अंदर लालच है, मेरे अंदर बहुत सारी खामियां हैं, अल्लाह तू मुझे संभाल के रख, हम तुझसे हदायत चाहते हैं और उस पर चलने की तौफीक भी चाहते हैं। हमें आप पता चल गया कि रास्ता ये मिल गई हदायत, हमें पता चल गया कि ये रास्ता दुबई जाता है, लेकिन अगर मैं उस पर चलूंगा नहीं, उस पर चौकड़ी मार के बैठ जाऊंगा तो मैं गाड़ी के नीचे तो आ सकता हूं, दुबई नहीं पहुंच सकता। इसी तरह राय हदायत पर आम आम मुसलमानों का हाल यही है कि हम राय हदायत पर चौकड़ी मारकर बैठे हुए हैं और दूसरों का रास्ता भी रोका हुआ हमने, जबकि 9 मुस्लिम जो मुसलमान होते हैं वो हमसे बहुत आगे निकल जाते, हमारी पगडंडियां इतनी, इतने सुराख हैं हमारे दामन में फिरका वारियत के और तासुब के कि वो ही आगे नहीं चलने देते।
एक नौ मुस्लिम से किसी ने पूछा, वो किताब है हम क्यों मुसलमान हुए, उसमें एक नौ मुस्लिम से बंदा पूछता है कि आपको इस्लाम में आने के बाद, मुसलमान होने के बाद क्या मुश्किलात पेश हैं। सवाल करने वाले का मकसद ये था कि जैसे हमारे यहाँ होता है कि जी वो बंदा मुसलमान हो गया, सिख था मुसलमान हो गया, उस कंपनी का जो फोरमैन था वो भी सिख था, इंजीनियर भी सिख था, अब उन्होंने उसको तंग करना शुरू कर दिया, उसकी दिहाड़ी काटना शुरू कर दी, उसको धूप में काम देना शुरू कर दिया, तो ये मुश्किलात। घर वालों ने, जो उसके ससुराल वाले थे, उन्होंने कहा कि हमारी लड़की को छोड़ दो, तलाक दे दो तुम, गांव वालों ने उसको गांव से निकाल, ये मुश्किलात होती है ना, वो हम सुनते रहते हैं उनकी। सवाल करने वाले का मकसद ये था, अच्छा यूरोप में मुसलमान होने वालों को कोई तकलीफ नहीं होती, इसलिए कि उनकी जो सोशल बाउंडेज है वो खत्म हो चुकी है, उन्हें कोई ब्लैकमेल नहीं कर सकता। हमारे यहां तो ढेर सारे ब्लैकमेलर होते हैं ना, खाला नाराज हो जाती है, फूफी नाराज हो जाती है, चचा नाराज हो जाता है, ताया बगावत कर देता है, तो हम मजबूर होते हैं, हम ब्लैकमेल हो जाते हैं। हमारे यहां मुसलमान होना बहुत मुश्किल है, हमारे यहां फिका तब्दील करना बहुत मुश्किल है, नाव से हाथ सीने पर ले जाना बहुत मुश्किल है, ऊंची अमीन करना बहुत मुश्किल है, हमारे यहां तो मस्जिद से निकाल देते हैं। उनका कोई, यानी अगर हम उन पर मेहनत करें और इस्लाम जिस तरह है इस तरह उन तक पहुंचाएं, तो वो हमारी खुली मार्केट है। वो जब मुसलमान हो, देखिए ना कितना वो जो टोनी ब्लेयर की जो साली है, यानी खानदानी औरत है, बहुत बड़ा उसका खानदान है, बहुत बड़े उसके रिश्ते नाते हैं, उसने फैसला किया एक औरत के घर बैठे हुए मुसलमान होने का, मुसलमान हो गई वो, एक फलस्तीनी औरत के मुसलमान हो, कोई नहीं डरी कि वो फलां हो जाएगा, फलां मेरे घर नहीं आएगा, फलां मेरी बेटी की शादी पर नहीं आएगा, फलां हमारे यहां तो सोच सोचें होती हैं। तो अगर हम इस्लाम असल रूप में पेश करें, अब तो जो हम इस्लाम पेश कर रहे हैं वो तो मुसलमान भी तौबा तौबा करते, यानी मुसलमान तंग आए हुए अपने इस इस्लाम से, जो ना बच्चे देखता है, ना औरतें देखता है, ना जनाजा देखता है, ना मस्जिद देखता है, ना मदरसा देखता है, हर चीज को तबाह बर्बाद करता चला आ रहा है। अगर हम इस्लाम का असली रूप पेश करें तो यकीन करें कि यूरोप वाले मुसलमान होने के लिए तैयार हैं, उनके अंदर आग है, बाजार हमें वो नजर आते हैं कि मुतमईन है, उनके पास दौलत है, सब कुछ है, लेकिन वो जो रूह की प्यास है वो उनके अंदर मौजूद है, उनके सवालों के जवाब उनके मजहब के पास नहीं है। लेकिन हम असल में हम रुकावट हैं इस्लाम के रस्ते में, हम तारफ बन गए हैं मुसलमान और इस्लाम का। तो उसने जवाब दिया, उसने कहा कि मुसलमान होने के बाद सबसे ज्यादा मुश्किल मुझे असल इस्लाम की तलाश में हुई। वो मुसलमान तो हो गया, आप देखें जितने भी लोग मुसलमान होते हैं वो कुरान पढ़कर मुसलमान होते हैं। ये बात नोट कर लें, उन्हें कुरान दिया जाता है, कुरान ट्रांसलेशन में होता है, कुरान उनके सवालों के जवाब देता है, कुरान हर शख्स के बद्दू से लेकर बड़े से बड़े फलसफी के सवाल का जवाब देता है। हमने तो कुरान को तफसीरों में पगडंडियों में जाके गुम कर दिया, तफसीरें हैं उसमें कुरान नहीं है, हमारे मसालिक हैं, मकातबे फिरके हैं उन तफसीरों में, कुरान नहीं है उसमें। आज तक कोई भी नौ मुस्लिम बुखारी शरीफ पढ़ के मुसलमान नहीं हुआ, मुस्लिम शरीफ पढ़ के मुसलमान नहीं हुआ, सैफुल मुल्क पढ़ के मुसलमान नहीं हुआ। जितने भी मुसलमान उनसे पूछे वो कुरान पढ़ के मुसलमान हुए। ये कैसा कुरान है जो उनको मुसलमान, सदियों से बाप दादा से वो काफिर है, उनको मुसलमान कर लेता है, हमें मुसलमान नहीं करता, हमें रिसाइकल नहीं करता, हमारे अंदर का गंद नहीं निकालता, इसलिए कि हम मेल्ट होते ही नहीं। तो मुसलमान तो वो कुरान पढ़ के हो जाते हैं, जब वो प्रैक्टिकल करने मुस्लिम सोसाइटी में आते हैं तो हर मुसलमान कहते केड़ा मुसलमान हुआ भाई, तू कौन सा मुसलमान हुआ है, तू शिया हुआ है, सुन्नी हुआ है, देवबंदी हुआ है, बरेलवी हुआ है, तो परेशान हो जाते, मुसलमानों ने भी यहां दुकानें खोली हुई। हम तो ये समझते थे कि इसमें एक अल्लाह है, एक रसूल है, एक किताब है, एक किबला है, यहां कोई यकजहती होगी, यकरंगी होगी, यहां भी आगे आपने अपने अपने आप उससे पूछ रहे हो दोबारा कलमा पढ़ वो तो मुसलमान नहीं हुआ, हमारे वाला कलमा पढ़ आप वाले कलमे में क्या क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह नहीं है, आपका कलमा कौन सा, प्लस हमारा फिरका भी कबूल करो पैकेज में, ऊंट के गले में बिल्ली बांधी हुई है। तो कुरान जो है वो हर शख्स का कोड उसके अंदर मौजूद है, मैं कसम खाकर कहता हूं आप कुरान पेश करें वो उसको डी कोड कर लेता उस बंदे को, हर बंदे की रूह का कोड इस कलामुल्लाह के अंदर मौजूद है कयामत तक पैदा होने वाले का। ये खुद उसको आप देखेंगे वो बफरिंग करेगा और बंदे को ट्यून कर लेगा, ढूंढ लेगा उसको, फ्री टू एयर।
हम जब बात करते हैं, हम जब तकरीर करते हैं, हम जब तबलीग करते हैं, तो हम उसके अंदर एक्स्ट्रा कंट्री कोड अपने फिरके का डाल देते कि हमारे वाला मुसलमान बने। तो उसने कहा कि मुसलमान होने के बाद सबसे ज्यादा दुश्वारी और जो कंफ्यूजन पेश आई वो असली इस्लाम की तलाश में आई कि वो जो मुसलमान मैं हुआ था वो कहां है इस्लाम। तो अपने मसालिक को अपनी जात तक रहने दें, इस किताब के ऊपर मत ला दें, इस किताब को खालिस उसी तरह पेश करें जिस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया था। वो सिरात मुस्तकीम, सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर तेरा इनाम हो। अब देखें, ईमानियात और इस्लामियात, यानी ईमान क्या है, इस्लाम क्या है। ईमान इकरार है और इस्लाम उसकी प्रैक्टिस है। उसके लिए इसलिए जब पूछा गया कि जिब्राइल अमीन तशरीफ लाए इंसानी सूरत में और सहाबा के सामने सवाल किया कि अखबिरनी अनिल ईमान, के ईमान के बारे में मुझे बताएं, तो आपने फरमाया कि अंतोमिना बिल्लाह व रसूल ही व मलाइकत ही व कुतुब ही व रसूल, और वो सारा बयान किया। ये ईमानियात। अखबिर ने अनिल इस्लाम, हमने फरमाया कि भाई तू शहादत है कि अल्लाह है और मैं उसका रसूल हूं, और उसके बाद नमाज है, रोजा है, ज़कात और हज है, पांच चीजें, बुनी अल इस्लाम वाला खम से पांच चीजें की नमाज, ये मुसलमानी है, ये ईमान है। दो जगह सूरह बकरा में ये बात कहेगी कि हम ईमान लाए उस पर जो नाजिल किया गया हम पर, और इब्राहिम पर, इस्माइल पर, और इसहाक पर, और याकूब पर, और जो दिया गया मूसा को और ईसा को, हम उस पर ही मान लाएं। हम रसूलों के दरमियान तफरीक नहीं करते, हर रसूल अल्लाह का पैगाम लेकर आया था, जितना दिया गया तो उतना अमानत के साथ वो देकर चले गए। इस पर जो फइन आमनु, सहाबा को कहा जा रहा है, फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ, कयामत तक आने वाले अगर वो ईमान लाए जो तुम लाए, आर्टिकल जो उसके साथ है, अगर वो ये इन चीजों पर ईमान रखें, फकद इहतदौ, तो वो हदायत पा गए। उसमें नहीं कहा कि वो बरेलवी भी होना चाहिए, वो देवबंदी भी होना चाहिए साथ, कोई नहीं, ये चीजें शामिल नहीं की। वो हनफी होना चाहिए, वो शाफी होना चाहिए, वो गैर मुकल्लद होना चाहिए। इन चीजों पर ईमान रखता है तो वो मोमिन, नमाज रोजा ज़कात हज करता है तो वो मुस्लिम। एक्स्ट्रा चीजें जो है वो उस पर ना डाली जाए। इनाम वाले वही लोग थे, वही जमात थी जो उन चीजों पर ईमान लाए और अल्लाह की रजा पाई। गैर मखजूब आले, वो जिन पर अल्लाह का गजब हुआ, यानी जिन्होंने जानते बूझे, यहूद को सब पता था इसलिए उन पर गजब हुआ कि वो जान बूझ कर रहे थे जो कर रहे थे, जबकि ईसाई जो थे वो भटके हुए थे, सिंसियरली बड़े खुलूस के साथ भटके हुए थे। वला दालीन, ना जो भटके हुए गुमराह, ये वो लोग थे जो सीधे रास्ते पर चलना चाहते थे लेकिन खुलूस के साथ भटक गए थे। और हम में से भी ऐसा था, हम एक जगह जाना चाहते हैं बड़े खुलूस के साथ लेकिन उसकी उल्ट चल रहे होते। इसीलिए अल्लाह पाक ने सूरह अल हज में जिक्र किया कि अगर हम ये दिफा का हक ना देते, रिटेलिएशन का, तो लहुद्दिमत सवामे व बिआउ व सलावात व मसाजिद युज़करु फी हस्मुल्लाह, तो ये खानकाएं, ये कलीसे, ये सिनगॉग जो हैं यहूदियों के, और मसाजिद जो है ये हदम कर दी जाती, इनको तहफ्फुज क्यों दिया अल्लाह पाक। मंदिर गिराना कोई नेकी का काम नहीं, कलीसा को जलाना कोई नेकी का काम नहीं, सैनगाह को आग लगाना कोई नेकी का काम नहीं। वहां जितने लोग भी पहुंचे वो अल्लाह की तलाश में पहुंचे, भटके हुए हैं लेकिन वहां इकट्ठे वो रब की तलाश में हो, गलत जगह पे पहुंच गए हैं लेकिन रब की तलाश में पहुंचे, लिहाजा अल्लाह पाक उस जगह का भी एहतराम करते, उनको भी नहीं छेड़ना, हुजूर का उनकी इबादतगाह को नहीं छेड़ना। ये है वलदालिन, अल्लाह भटके हुए लोगों में से न हो। और आमीन उसमें फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
और हम भी हर नमाज में आकर यही कहते हैं। उसके बाद फिर आगे शुरू होता है अलिफ ला मीम, ज़ालिकल किताब ला रैब फी, तुमने वो हदायत मांगी थी, ये है वो किताब जिसमें कोई शक नहीं। हा बाकी हर किताब में शक मौजूद है। ये वो किताब है कि जिसकी गारंटी अल्लाह ने इस तरह दी है कि ला यातीहिल बातिल मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फी, ना फ्रंट डोर से ना बैक डोर से, बातिल इसमें नहीं, इसकी जेर जबर महफूज, इसका हर लफ्ज महफूज, ना इसमें से कुछ निकाला जा सके ना इसमें कुछ डाला जा सका। ये जो हमारे यहां रवायतें हैं ना कि फलां ने फलां और फलां फलां आयत लेकर आया और फलां फलां आयत लेकर आया और फलां आयत कुरान में कभी थी और अब नहीं है और फलां आयत जो है वो बकरी खा गई थी और ये सारी ये दास्तानें कहानियां उनकी देहातियों की जिन्होंने कुरान को मशकूक कर दिया कि आयत निकल गई है, हुक्म मौजूद है। अजीब बात है कि वो संसार वाली आयत जो है वो खा गई है बकरी, बकरी भी कोई आफज थी, उसने ढूंढ के हुजूर के विसाल के बाद आकर मनसूख किया उस आयत को उस बकरी ने, और बकरी भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला, उसने पढ़ा और पढ़ के वो आयत खा गई कि ये मनसूख हो गया। और वो तो खा गई जो सीनों में था, जो लोगों को याद था, वो भी भूल गए थे लोग, और वो जो आयत है वो आयत की अरबी गलत है, पता चलता है किसी अजमी ने बनाई, लेकिन चूंकि रावियों का सिलसिला पूरा है लिहाजा उन्होंने फिट कर दी कि रावी इसके बड़े सिक्का, अगरचे वो कुरान पर वार कर रही है लेकिन बहरहाल वो उन्होंने अपने उसूल बनाए। लेकिन ना इसमें से कुछ निकाला जा सका है, जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इकरा बिस्मे रब्बिकल्लज़ी खलक से शुरू होकर आखिरी आयत तक नाजल हुआ है वो सारा इसमें मौजूद है, ना कोई बकरी ने खाया, ना कोई बंदा उसको गायब कर सका, ना कोई भूला है, सब इसमें मौजूद है, और ना कोई इसमें कुछ डाल सका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरा करते थे जबराइल के साथ इस कुरान का, और जब जिस साल विसाल हुआ आपका दो दफा आपने दौरा किया है, और जबराइल ने आके कहा कि आप दूसरी बार भी सुनाए इसको, और आपने हजरत फातिमा को कहा कि लगता है ये मेरा आखिरी साल है, इसलिए कि जबराइल एक दफा करते हैं, इस दफा दो दफा उसने मेरे साथ दौरा किया, हुजूर ने सुनाया। हुजूर अरकाइव थे, हुजूर ने हमारी तरह नहीं याद किया था कि भूल जाएंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर डाउनलोड किया गया तंजील। मैं कहता हूं आप अरबी में जाए ना जब साइट पे, तो जहां डाउनलोडिंग है वहां लिखा होता है तंजील, तंजीलों में रब्बिल आलमीन, ये रब्बिल आलमीन की तंजील थी, इसमें कोई शैतान नहीं आ सका। एक बिस्मिल्लाह के लिए 70,000 फरिश्ता जो है वो गार्ड लगाया गया, कहीं से कोई मुदाखलत ना हो। यह है, ये किताब है ला रैब फी। ये जितनी रिवायतें इसमें शक डालती हैं वो कुरान पर हमला करती हैं, चाहे वो उसकी रिश्तेदारी हो। जो किताब नबी की रिसालत, जो रवायत नबी की रिसालत को शक में मुबतला कर दे और मुसलमान मशकूक हो जाए, मुंह से ना भी बोले शक पैदा हो जाएगा, यार रसूल ऐसे कैसे कर सकते हैं। वो रवायत सोने से भी अगर बने तो उसके रावी सोने चांदी के भी हों और को अमालिया जितने भी हों, तो ईमान भी रिसालत अगर हाथ से जा रहा है तो उनको छोड़ दो, उन रावियों पर ईमान हमसे मतलूब नहीं है, नबी पर ईमान मतलूब है, हमें वो दरकार है। ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, ना कुछ निकाला गया है ना कुछ डाला गया है, जैसा नाजिल हुआ है वैसा महफूज रखा है, अल्लाह ने गारंटी दी है ये लोहे महफूज में इसकी असल मौजूद है। बल हुआ कुरान मजीद फी लौहे महफूज, और दुनिया में ये उसकी मुसद्दका कापी है जिसकी तस्दीक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई उसमें इख्तिलाफ वाली बात नहीं, जो मौजूद था वो मौजूद है, कुछ भी निकाला नहीं गया। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, ये हदायत है, हदायत नामा है परहेजगारों के लिए। बना ये होना तो ये चाहिए था कि ये हदायत है गुमराहों के लिए, ये हदायत है गुमराहों के लिए, तो जो पहले ही मुत्तकीन हैं ये उनके लिए हदायत, ये ऐसे जैसे ये गोली है सेहतमंद लोगों के लिए। ये क्या
हुदन जैसे कहा गया कि हदायत की दो किस्में, ये वाला जो जिसको मैंने तर्जुमा किया कि हदायत नामा है, देखिए ना सिग्नल है, रेड है, येलो है, ग्रीन है, वो उसके लिए है जिसने रेड पर रुकना है, मुत्तकी है, यानी जो रेड पर रुकना चाहता है और ग्रीन पर चलना चाहता है, ये उसके लिए लगाया गया। जिसने हर हाल में जाना ही है उसके लिए रेड हो या येलो हो या ग्रीन हो उसका मतलब ही कोई नहीं। ये हदायत नामा उनके लिए जो इस पर चलना चाहते हैं कि मेरा रब किस बात से खुश होता है, वो बता दिया गया कि इन चीजों से, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन। रब नाराज किससे होता है? लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, लानतुल्लाह अलल ज़ालिमीन जी, ला ताकुल रिबा। वो हदायत नामा है उनके लिए जो इस पर चलना चाहते हैं, जो नहीं चलना चाहते उन्हें अब लाख कुरान पढ़ के देखना। हम जो कुछ कर रहे हैं हमारी सोसाइटी में, मुस्लिम सोसाइटी में राइज है, वो कुरान में से तो नहीं लिया, उसमें रब की रजा तो शामिल नहीं, फिर भी लोग कर रहे हैं और उन्हें पता है कि अल्लाह ने मना किया, तो उनके लिए तो हदायत ना हुआ ना, ये उनके लिए कैसी हदायत? तो इसका मतलब यह है कि जो बचना चाहते हैं मुत्तकीन, यहां वो मुराद है, यानी नीयत के मुत्तकीन जो बचना चाहते हैं उनके लिए बयान किया गया। जब वो इस पर अमल करेंगे तो अमली मुत्तकी बन जाएंगे, पहले नीयत के मुत्तकीन थे फिर वो अमल के भी मुत्तकी हो जाएंगे। लेकिन वो हमारे एक दोस्त अगर काम करते हैं बेस पे, उनके साथ सुडानी था, तो उसको तबलीग कर रहे थे, तो उन्होंने उसको बताया कि भाई ये कुरान हकीम के बारे में वो बता रहे थे, तो उसको उन्होंने समझा कि देखो ये पहली जो सूरत है उसका नाम क्या है, उनका बकरा, कुरान की पहली सूरत जो है अल बकरा है, ये अल फातिहा जो है ये हर सूरत की फातिहा है, ये पूरे कुरान की फातिहा है, चाबी है उसकी। तो उसने कहा आखिरी सूरत कौन सी है? उसने कहा वन्नास। उसने कहा ये मतलब इसका ये है कि तुम इस कुरान के बगैर बकर हो, डोर डंगर हो तुम, उलाइका कल अनआम बलहमदल, तुम मवैशी हो, इस कुरान में घुसोगे आखिर तक अमल करोगे तो नास बन जाओगे, इंसान बन जाओगे। यानी उसने वो बद्दू फड़क गया, उसने कहा सुडानी जो था उसने कहा अल्लाह मैं अरबी था मुझे ये समझ नहीं थी, आज मुझे समझ लगी है कि वाकईतन कुरान पर अमल करके हम अल्लाह हमें इंसान करार दे दे, ये है असल चीज, वरना उलाय का कल नाम ये मवैशी है। अब देखें अल्लाह ने कहा कि फमासलो कमासल कल, उसकी मिसाल कुत्ते की सी, फिर फरमाया कि वो लोग जिनको तौरात हुमिल तौरात सुम लम यहमिल हुआ कमासल हिमार, सूरह जुमा में जिन्हें किताब उठवाई गई, यानी हमने जब इस पर ईमान ले आए तो हमें उठवा दी गई कि अब इस पर अमल करो, तुमने इसको अल्लाह की किताब जाना है, हम और अगर हम नहीं करेंगे तो फरमाया कमासल हिमार यहमिल असफारा, उसकी मिसाल ऐसे है जैसे गधे की जिस पर किताबें लाद दी गई हूं। अब किसी की जिंदगी का निचोड़ किसी गधे पर लदा हुआ तो उसे क्या पता कि मेरे ऊपर कितनी बड़ी तफसीर लदी हुई है या कोई नमक की बोरी लदी हुई है। इसी तरह वो लोग जो कुरान पढ़ते अमल नहीं करते, अल्लाह पाक कहता है उनकी मिसाल गधे की सी। तो अल्लाह इंसान बंदे को तस्लीम कर ले कि हाँ वाकई ये कोई इंसान का पुत्र है, बहुत बड़ी कामयाबी की बात है और उसके लिए बड़ी मेहनत लगती है। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सवाल अगर आप करना चाहते हैं।